प्रदेश के छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में एक ऐसी कहानी लिखी गई जिसे सुनकर हर माँ का दिल कांप गया। एक कफ सिरप ने 11 छोटे बच्चों की जान ले ली। सब कुछ शुरू हुआ जब परासिया एरिया के कुछ बच्चों को खांसी और बुखार हुआ। उन्हें लोकल डॉक्टर प्रवीण सोनी ने एक सिरप प्रिस्क्राइब किया। नाम था कोल्ड सिरप। लेकिन कुछ दिन बाद उन्हीं बच्चों ने वॉमिटिंग, बॉडी स्वेलिंग और यूरिन बंद होने की शिकायत की। डॉक्टर्स ने टेस्ट किया और सामने आया बच्चों की किडनी फेल हो रहे थे। एक के बाद एक टोटल 11 बच्चों की मौत हो गई। सभी की उम्र 5 साल से कम थी। पेरेंट्स ने चिल्लाते हुए कहा, हम खांसी के लिए गए थे, मौत ले आई। इन्वेस्टिगेशन में पता चला कि कोल्ड सिरप का बैच नंबर SR13 जो मई 2025 में बना और अप्रैल 2027 तक वैलिड था, उसमें डाइथिलीन ग्लाइकॉल, जिसे हम DEG भी कहते हैं, ये एक जहरीला केमिकल 48.6% तक पाया गया। यही केमिकल किडनी को डैमेज करता है और इसी ने बच्चों की जान ले ली। अथॉरिटीज ने तुरंत सिरप का सेल बैन कर दिया और मैन्युफैक्चरर श्रीशन फार्मास्यूटिकल्स पर इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी। डॉक्टर सोनी को भी अरेस्ट करके इंक्वायरी चल रही है। मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने हर विक्टिम के परिवार को 4 लाख रुपए का मुआवजा देने का ऐलान किया है। लेकिन सवाल ये है कि अगर बच्चों के दवा में जहर मिल जाए तो किस पर भरोसा करें? ये ट्रेजेडी सिर्फ एक शहर की नहीं, हर उस माँ बाप की है जो अपने बच्चों के लिए दवा में दुआ ढूंढते हैं। कमेंट करो, क्या इंडिया में मेडिसिन टेस्टिंग पर और स्ट्रिक्ट लॉ होना चाहिए?